हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर वीना और आप देख रहे हैं हेल्थ एंड आयुर्वेदा। तो आज के इस वीडियो में हम आपके साथ में ड्राई कफ यानी कि सूखी खांसी के बारे में डिस्कशन करेंगे। फ्रेंड, जैसे कि हम देखते हैं बलगम वाली खांसी में कफ निकल जाने के बाद में कुछ समय के लिए हमें राहत मिल जाती है। वही जब ड्राई कफ को देखा जाए तो हमें ऐसा लगता है कि गले में कुछ अटका हुआ है और उसे निकालने की कोशिश में हम कंटिन्यू कफिंग करते रहते हैं। गले में इरिटेशन होने लगता है, कई बार तो गले में पेन भी शुरू हो जाता है, रिब्स में पेन शुरू हो जाता है, इतना हम कंटिन्यू कफिंग करते रहते हैं। तो आज हम आयुर्वेदा की हेल्प से कैसे ड्राई कफ को ठीक करेंगे यह आपके साथ डिस्कशन करेंगे। फर्स्ट होम रेमेडी है हल्दी वाला दूध। इसमें हम 1 कप दूध लेंगे, उसे ठीक से उबाल आने देंगे और उबाल आने के बाद में हाफ टी स्पून हल्दी डाल देंगे। ये हमने हल्दी डाल दी है। तो दूध और हल्दी को 30 सेकंड तक पकाइए अच्छे से। इसके बाद गुनगुना होने के बाद में दूध का सेवन करना है। इसका सेवन सुबह शाम करना है। तो फ्रेंड्स, हल्दी वाला दूध कैसे ड्राई कफ को ठीक करेगा? तो हल्दी यह एक एंटीबायोटिक है और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी है इसकी, जो गले में इन्फ्लेमेशन को कम करता है और सूजन को हटाता है। यह एक एंटी एलर्जिक भी है। हल्दी अपने उष्ण प्रकृति के कारण वायु का शमन करती है और जो सूखी खांसी है यह वातदोष प्रदान होती है। और जब हम हल्दी का सेवन करते हैं तो वायु कंट्रोल में आ जाती है। और जब दूध हल्दी के साथ मिलता है तो दूध का स्नेह अंश भी उसमें मिल जाता है। तो दोनों का मिक्स वायु का शमन करता है। इसलिए सूखी खांसी में जो हल्दी वाला दूध है बहुत ही कारगर नुस्खा है। सेकेंड होम रेमेडी में हम लेंगे काली मिर्च और मिश्री। इनका 1:2 रेशो लेना है। 2 टीस्पून काली मिर्च लेंगे और 4 टीस्पून मिश्री लेंगे। दोनों को डिब्बी में भर के रख दीजिए। इसका सेवन दिन में 3 बार करना है, सुबह, दोपहर, शाम। हाफ टी स्पून, जिसमें 3 काली मिर्च आएगी और 6 मिश्री आएगी। फ्रेंड्स, इसे चबाना नहीं है, इसे जस्ट मुंह में रखना है और इससे जो सलाइवा निकलेगा वह हमारे थ्रोट से होके जाएगा और हमें रिलीफ मिलेगा। तो हाफ टू 1 आवर के बाद में मुंह में से जो काली मिर्च बची रहेगी उसे फेंक देना है। तो काली मिर्च और मिश्री से हमें ड्राई कफ में कैसे रिलीफ मिलेगा यह मेडिकल टर्म में बताते हैं। तो काली मिर्च की एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट भी पाए जाते हैं। साथ ही विटामिन सी भी प्रचुर मात्रा में होता है और मिश्री में मौजूद तत्व गले को साफ रखने में मदद करते हैं। मिश्री यह थ्रोट में जो म्यूकस जमा हुआ होता है उसे पिघलाकर गला क्लीन करने में हेल्पफुल होता है, जिससे कि हमें खांसी आना कम हो जाती है और क्विक रिलीफ मिलता है। थर्ड होम रेमेडी में हम लेंगे काली मिर्च पाउडर और शहद। तो 1/4 टीस्पून काली मिर्च पाउडर लेना है हमें और 1 टीस्पून शहद लेना है। दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका सेवन हमें सुबह शाम करना है 2 बार। और अगर ज़्यादा खांसी आ रही हो तो हम इसका सेवन 3 बार भी कर सकते हैं। तो काली मिर्च और हनी, इन दोनों की एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है जो थ्रोट के बैक्टीरिया को किल करती है। और अगर हम इन्फेक्शन की वजह से खांसी आ रही है तो हनी इन्फेक्शन को ख़त्म करती है और हमारे इम्यून सिस्टम को बूस्ट करती है, जिससे कि हमें बार बार खांसी नहीं होती। फोर्थ होम रेमेडी बहुत ही इजी है। इसमें हमें लेना है हल्दी पाउडर, सॉल्ट और गुनगुना पानी। तो हाफ टी स्पून हम हल्दी पाउडर लेंगे, हाफ टी स्पून सॉल्ट लेंगे और 1 ग्लास गुनगुना पानी लेंगे। दोनों को अच्छे से मिक्स कर देना है
और इसका गुनगुने पानी के साथ सेवन करना है। इसका सेवन हमें सुबह शाम करना है। इस रेमेडी के 2 से 3 बार के सेवन में ही आपको असर दिखने लगेगा। इसे 3 दिन तक लेना है। तो अब देखिए ये होम रेमेडी हमारे ड्राई कप को कैसे ठीक करेगी। तो जो टर्मरिक है ये बहुत ही गुणकारी है, एक एंटीबायोटिक का काम करती है। और टर्मरिक एक एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होता है जो कि स्वेलिंग को कम करता है, इन्फ्लामेशन को हटाता है, जिससे हमें बार बार हो रहे कफिंग के वेग कम हो जाते हैं। मतलब बार बार जो खांसी आते रहती है वो कम आने लगती है। उसी के साथ साथ टर्मरिक में एंटीऑक्सीडेंट भी पाए जाते हैं और एंटी कैंसरियस प्रॉपर्टी भी है। इसमें एक टिप है, जिन्हें हाई बीपी रहता है या बीपी की शिकायत है वो लोग इस रेमेडी में सॉल्ट का सेवन ना करें, वो सिर्फ हल्दी का सेवन करें गुनगुने पानी के साथ। 5th होम रेमेडी में हमें लगेगा गुड़ और तुलसी का पत्ता। इसमें 2 टेबलस्पून हम गुड़ लेंगे और 20 से 22 तुलसी के पत्ते ले लेंगे। गुड़ को अच्छे से स्मैश कर लेंगे और जो तुलसी का पत्ता है उसे फाइनली चॉप्ड कर लेंगे। गुड़ और तुलसी के पत्ते को मिक्स कर लीजिए और इनकी 10 से 12 गोलियां बना लीजिए और इसे हर 3-3 घंटे में लेना है। तुलसी यह एक एंटी एलर्जिक है और खांसी का नाश करने में बहुत ही प्रभावकारी है। इसी के साथ हमें सुबह शाम ल्यूकेवार्म वाटर में 1 टेबलस्पून सॉल्ट ऐड करना है और उससे गार्गल करना है। तो फ्रेंड्स, ड्राई कफ के लिए आप इन 4-5 नुस्खे में से कोई भी नुस्खा यूज़ कर सकते हैं। एक इम्पॉर्टेंट नोट है, जो भी डायबिटिक पेशेंट है वो गुड़, मिश्री, हनी इसका सेवन डॉक्टर के परामर्श में ही ले। और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें ऑफ कोर्स अगर आपको पसंद आए तो। और मेरे फर्दर वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक करें, जिससे कि आपको सारे अपडेट मिलते रहे। थैंक यू। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में।